दोस्तों क्या आप लोग जानते हैं कि बिना फ्रिज के भी आप लोग तुरंत बर्फ जमा सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये नॉर्मल पानी नहीं है बल्कि एक सिगरेट टेम्परेचर वाला पानी है। मैं लेके आ गया बर्फ और मैं पानी गिराऊंगा बर्फ के ऊपर और बनाऊंगा गोला, बर्फ का गोला। चलो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अब मैं गिराने वाला हूँ, तैयार रहना, अच्छे से देखना सब लोग। ओ भाई साहब मेरा मेहनत बेकार हो गया भाई, ये देख सकते हो मेरा मेहनत बेकार हो गया। अगली मैं कौन सा चैलेंज बनाऊं मुझे कमेंट में बताना, सब्सक्राइब भी कर देना।